आई लव यू गोपाल जी आपके लिए बहुत ही प्यारा शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। बहुत प्यार से बनाया शायरी को, चलिए शायरी स्टार्ट करते हैं। गोपाल जी, वफा का लाज हम वफा से निभाएंगे, कि वफा का लाज हम वफा से निभाएंगे, चाहत के दीप हम आंखों से जलाएंगे, आंखों से जलाएंगे। कभी जो गुजरना हो तुम्हें दूसरे रास्तों से, गोपाल जी, कि कभी जो गुजरना हो तुम्हें दूसरे रास्तों से, हम फूल बनकर तेरी राहों में बिखर जाएंगे, हम फूल बनकर तेरी राहों में बिखर जाएंगे। आई लव यू मेरी जान।